स्वागत है दोस्तों साई फैमिली डॉक्टर में। दोस्तों आज हम ग्लिंटस बीएम सिरप के बारे में जानकारी लेंगे। आज हम ग्लिंटस बीएम सिरप के यूजेस, बेनिफिट्स, इंग्रेडिएंट्स, डोसेज और साइड इफेक्ट्स के बारे में जानकारी लेंगे, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। ग्लिंटस बीएम सिरप एक दवाओं का कॉम्बिनेशन है जिसका उपयोग खांसी के इलाज में किया जाता है। ग्लिंटस बीएम सिरप को फ्रैंको इंडियन फार्मा कंपनी बनाती है। 117 रुपयों में 100 ml के पैकिंग में आपको ये सभी मेडिकल शॉप्स में आसानी से उपलब्ध हो जाती है। चलिए जान लेते हैं इसके कंपोजिशन यानी इंग्रेडिएंट्स के बारे में। ग्लिंटस बीएम सिरप में टर्बोटालाइन 2.5 mg और ब्रोमेक्सिन 8 mg की मात्रा में होते हैं। अब हम इसके उपयोग जान लेते हैं। ग्लिंटस बीएम सिरप का उपयोग बलगम वाली खांसी से राहत दिलाने में करते हैं। यह वायुमार्ग की मांसपेशियों को आराम देता है और इसे चौड़ा करता है। इससे हवा को अंदर और बाहर जाने में आसानी होती है। ग्लिंटस बीएम सिरप गाढ़े बलगम को ढीला करने में मदद करता है, जिससे खांसी से छुटकारा पाना आसान हो जाता है। ग्लिंटस बीएम सिरप एलर्जी के लक्षणों जैसे आंखों में पानी आना, छींक आना, नाक बहना या गले में जलन होना आदि से भी राहत देती है। कुल मिलाकर यह आसानी से सांस लेने में मदद करती है। क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, एलर्जिक ब्रोंकाइटिस और अस्थमा जैसी कंडीशंस में होने वाली खांसी और बलगम को पतला कर बाहर निकालने के लिए इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। ब्रोंकोस्पज्म यानी ब्रोंकाई के स्मूथ मसल की ऐंठन, जिसमें छाती में सीटी बजाने जैसी आवाज़ यानी व्हीजिंग, छाती में वजन महसूस होना, सांस लेने में दिक्कत होना या छोटी छोटी सांसें लेना और खांसी जैसे लक्षण होते हैं, उन्हें ठीक करने के लिए भी ग्लिंटस बीएम सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। अब बात करते हैं इसके डोसेज के बारे में। दोस्तों ग्लिंटस बीएम सिरप को 5 ml की मात्रा में दिन में 2 बार खाने के बाद दे सकते हैं। 6 साल से कम उम्र के बच्चों में इसका उपयोग नहीं किया जाता। बीमारी के, उम्र के और पेशेंट के कंडीशन के हिसाब से ग्लिंटस बीएम सिरप का डोसेज अलग अलग हो सकता है। चलिए इसके साइड इफेक्ट्स भी जान लेते हैं। ग्लिंटस बीएम सिरप को लेने से मिचली आना, अपच, सूजन, दस्त, सिर दर्द, कंपकपी, पसीना, त्वचा पर लाल चकत्ते और पाल्पिटेशन जैसे साइड इफेक्ट्स आपको हो सकते हैं। इसलिए ग्लिंटस बीएम सिरप को हमेशा डॉक्टर की सलाह से ही लें। दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और मेडिसिन की जानकारी के साथ। धन्यवाद।